हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी F34 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के ना स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीस्टार्ट करना है। ठीक है, फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के ना साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा। ठीक है, इस तरीके का। ठीक है, इसमें आपको ना रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। इससे क्या और इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की जो प्रॉब्लम होती है सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है। देखिए, अगर आपके मोबाइल फोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो इससे आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन के इस ब्लूटूथ को बंद करके रखना है। ठीक है, और ये भी आपको चेक करना है, अगर आपके मोबाइल फोन का जो एयरप्लेन मोड होता है अगर ये आपका चालू है तो इसे आपको बंद करके रखना है। ठीक है ना। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपका जो मोबाइल फोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो अपने फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। ठीक है ना। तो ये दोस्तों मैंने आपको जो 3 सेटिंग बताई है ना स्टेटस बार की, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। ठीक है ना। तो आपको इन सेटिंग्स को बंद करना है, बंद करके रखना है। आपको इन्हें तभी चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, बाकी का टाइम आपको इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभी पता नहीं लगता कि अपडेट आया हुआ है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेट ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियां आने लगती है। तो आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। इसके लिए आपको सबसे पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना, मोबाइल फोन के स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है, नहीं तो उसके अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर बिल्कुल खराब हो सकता है। तो आपको स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं कोई भी, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट करने की जरूरत नहीं है। ठीक है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर की साइड सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट टाइप करना है। आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे की साइड फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फोन को रीसेट करना है। ठीक है। मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण अगर आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।